1.3 Importance of business. Business is an integral part of modern society. It is an organized and systematic activity for earning profit. Business एक बहुत important part है modern society का. It is an organized, वो एक organized and systematic activity है profit earn करने के लिए. It is concerned with activities of people working towards a common economic goal. Business में बहुत सारे लोग एक ही common goal के लिए काम करते हैं, एक ही common goal achieve करने के लिए काम करते हैं. Modern society cannot exist without business. The importance of business can be described as follows. Modern society cannot be exist without business. Business के बिना जो आज की society है, जो modern society है, वो exist नहीं करेगी. The importance of business can be described as follows. Business improves the standard of living of the people by providing better quality and large variety of goods and services at the right time and at the right place. Business लोगों का standard of living improve करता है quality goods और quality services provide करके सही जगह पे और सही time पे. It provides opportunities to work and earn a livelihood. वो एक नई opportunity और एक livelihood provide करता है, employment provide करता है. Thus, it generates employment in the country, which in turn reduces poverty. For example, हम एक नया business शुरू करते हैं, उसमें हमें काम करने के लिए, उसके अंदर काम करने के लिए हमें लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए हम उनको job देंगे और उससे उनको employment मिलेगी. Employment मिलने की वजह से country में से poverty घटेगी. It utilizes the scarce resources of the nation and facilitates mass production of goods and services. Business जो scarce resources मतलब जो बहुत rarely available होते हैं, business उसको utilize करता है और उसको facilitate करता है और उसको mass production में convert करके goods और services provide करता है. It improves national image by producing and exporting quality goods and services to foreign countries. Business nation की जो हमारी country की image होती है वो उसको improve करता है foreign trade और foreign में exhibitions जो होते हैं उसमें participate करके. By participating in international trade fairs and exhibitions, it also demonstrates the progress and achievements of its own country to the outside world. बाहर की जो foreign में जो exhibitions and fairs होते हैं उसमें वो participate करके demonstrate करता है, हमारी country को demonstrate करता है और वो अपने country के achievements show करता है. It enables the people of a country to use quality goods of international standard. This is possible by way of importing goods from foreign countries or by producing quality goods in the country by applying modern methods of production. Business की वजह से लोग अच्छी quality के goods use कर सकते हैं. Business की वजह से हम बाहर से import करेंगे, export करेंगे और उसकी वजह से यहाँ के लोग, हमारी country के लोग अच्छी quality के goods और services utilize करेंगे. It gives better return to the investors on the capital investment. It also provides opportunities to grow and expand the business. जिस investors ने invest किया होता है business में, वो उनको return में अच्छा benefit, अच्छा profit देते हैं और उसकी वजह से उसका demand, उसका investment और बढ़ता है. It promotes social interest by providing tourist services, sponsoring cultural programs, trade shows, etc. in the country, which enable people of different parts of the country to exchange their culture, tradition and practice. Thus, it promotes national integration. वो एक social interest promote करता है by tourist services. जो business होता है वो अलग अलग shows, अलग अलग जो programs होते हैं उसको sponsor करता है, उससे लोगों का culture और बाहर आता है, उसकी वजह से वो national integration भी promote करता है. It also facilitates exchange of culture among the people of different nations. Thus, maintains international harmony and peace. It helps in the development of science and technology. It spends large amount of money on research and development in search of new products and services. Hence, a number of innovative products and services are developed through industrial research. Business हमें science and technology के development में भी काम करता है. वो large amount of money वो research and development में बहुत खर्चा करता है, जिसकी वजह से हम नए products, नए services find करते हैं. और उसकी वजह से इनोवेटिव प्रोडक्ट्स, अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज इनोवेट होते हैं और डेवलप होते हैं इंडस्ट्रियल रिसर्च की वजह से. 1.4 ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस.
Business objectives are something which a business organization wants to achieve or accomplish over a specific period of time. बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स वो होते हैं जो बिजनेस शुरू करते वक्त जो गोल और एम सेट किया होता है कुछ पीरियड के अंदर, कुछ टाइम पीरियड के अंदर उसको अचीव करना, उसको बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स कहते हैं. इट इज जनरली बिलीव दैट अ बिजनेस हैज अ सिंगल ऑब्जेक्टिव दैट इज टू मेक प्रॉफिट एंड सेव द इंटरेस्ट ऑफ इट्स ओनर्स. जो बेसिक ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है प्रॉफिट अर्निंग. मेन ऑब्जेक्टिव, बेसिक ऑब्जेक्टिव जो होना जरूरी है वो होता है प्रॉफिट अर्निंग. However, no business can ignore the interest of its employees, customers, as well as the interest of a society as a whole. Business objectives also need to be aimed at a contributing of national goals and experience as well as towards international well-being. सिर्फ profit earn करने के अलावा भी बहुत सारे objectives होते हैं, जैसे कि economic objectives, business objectives, human objectives, national objectives, and global objectives. Economic objectives of a business refer to the objective of profit earning and which have a direct impact on the profit earning objective of business. Economic objectives वो होते हैं जो economic aim, जो profit earning होता है उस पर ज़्यादा concentrate होता है. economic objectives में जो main objective होता है वो है profit earning. Some of the main economic objectives of business are, main economic objective है earning of adequate profits. सही amount में, सही जो amount earn होना चाहिए, adequate amount में profit earn करना. Exploring new markets and creation of more customers, अलग अलग market को explore करना और customers को हमारे business की तरफ, हमारे products की तरफ attract करना, नए customers create करना. Growth and expansion of business operations, जो business operations हैं, जो business policies हैं, जो business strategies हैं उसको explore करना, उसको develop करना. Making innovations and improvements in goods and services, जो हम गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं मार्केट में कस्टमर्स को, उसको और डेवलप करना, उसको इनोवेट करना, उसके अंदर इम्प्रूवमेंट लाना. मेकिंग यूज ऑफ अवेलेबल रिसोर्सेज इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर, जो रिसोर्सेज इधर बिजनेस में अवेलेबल है, जो नेचुरली अवेलेबल है, उसका अच्छा यूज़ करना, उसका बेस्ट यूज़ करना, उसका गलत यूज़ नहीं करना, उसका वेस्ट नहीं होने देना. Social objectives of business are those which are desired to be achieved for the benefit of the society. तो social objective होता है, उसका main aim होता है कि जो वो objectives को achieve करते वक्त हमारी society को, हमारी country को benefit हो. Some of the major social objectives are production and supply of quality goods and services to society. हम जो goods और services provide करते हैं, जो manufacture करते हैं, जो produce करते हैं, उसको अच्छी quality में रखना. मेकिंग गुड्स अवेलेबल एट रीजनेबल प्राइस, जो गुड्स और सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं उसको रीजनेबल रेट्स पर रखना, ज़्यादा हाई रेट्स पर नहीं रखना. अवॉइडेंस ऑफ अनफेयर प्रैक्टिसेस लाइक होर्डिंग, ब्लैक मार्केटिंग, ओवर चेंजिंग, जो अनफेयर प्रैक्टिसेस हैं, जो गलत काम है, जैसे कि स्टॉक करके रखना, प्राइस बढ़ा देना, ब्लैक मार्केटिंग करना, वो नहीं करना चाहिए. कंट्रीब्यूटिंग टूवर्ड्स द जनरल वेलफेयर इंप्रूवमेंट ऑफ द सोसाइटी, हमें जनरल वेलफेयर, जो सोसाइटी के वेलफेयर में होता है, जो सोसाइटी के बेनिफिट में होता है, वैसे काम करने चाहिए. Ensuring fair return to the investors, जिन जिन लोगों ने, जिन जिन investors ने हमारे investment, हमारे business में invest किया होता है, उनको सही return करना, उनको सही उनके investment का benefit देना, उनको उनका fair return करना. Taking steps in the direction of consumer education, जो consumer education है उसकी तरफ हमारा काम रखना, उसका जो consumer education में जो जो रखा होता है उसकी तरफ, मतलब पैसे, गुड्स और सर्विसेज प्रोवाइड करना कंज्यूमर के बेनिफिट में. कंज्यूमर एजुकेशन मतलब जो हम प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं, जो गुड्स हम देते हैं, उसके ऊपर हमारा लेबल या स्टिकर होना चाहिए कि इसमें कंज्यूमर को क्या क्या फ़ायदा होगा, वो सब डिटेल्स रखनी चाहिए, उसको कंज्यूमर एजुकेशन कहते हैं. कंजर्विंग नेचुरल रिसोर्सेज एंड वाइल्ड लाइफ एंड प्रोटेक्टिंग द एनवायरनमेंट, जो नेचुरल रिसोर्सेज है, वाइल्ड लाइफ है, एनवायरनमेंट को उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, उसको कंजर्व करना चाहिए, उसका वेस्ट यूज नहीं करना चाहिए, उसका जो प्रॉपर यूज है वही करना चाहिए. नेक्स्ट है
Human objectives of business primarily refer to the objectives aimed at safeguarding the interest of employees and their welfare. Human objectives में वो आता है जो employees जो लोग हमारे business में काम करते हैं उनके काम के हिसाब से उनको उनका उनके welfare में उनको profit और उनको wages and salary देना, उनके interest में काम करना. Some of the major human objectives are प्रोवाइडिंग फेयर रेमुनरेशन इंसेंटिव्स टू द एम्प्लॉइज. फेयर रेमुनरेशन मतलब जिन्होंने जितना काम किया होता है, जिन्होंने जितना अच्छा काम किया होता है उसके हिसाब से उनको सैलरी और वेज देना. अरेंजमेंट ऑफ बेटर वर्किंग कंडीशंस एंड प्रॉपर वर्क एनवायरनमेंट फॉर द एम्प्लॉइज. अच्छी कंडीशन में उनको काम करवाना, उनका एनवायरनमेंट जो आजू बाजू ऐसा रखना चाहिए, पॉजिटिव एनवायरनमेंट रखना चाहिए जिससे उनको और अच्छा लगे काम करने को. प्रोवाइडिंग जॉब सेटिस्फेक्शन बाय मेकिंग द जॉब्स इंटरेस्टिंग एंड चैलेंजिंग. उनको जॉब सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करना, जॉब को और इंटरेस्टिंग बनाना और चैलेंजिंग, उनको टास्क देना, उनको प्रोजेक्ट देना. पुटिंग द राइट पर्सन इन द राइट जॉब. और जो जिस इंसान के अंदर अच्छी ज़्यादा स्किल्स होते हैं उनको वैसी पोस्ट देना, उससे उनका जॉब सेटिस्फेक्शन अच्छा होगा और उनको और इच्छा होगी काम करने की. प्रोवाइडिंग द एम्प्लॉयज विद मोर एंड मोर प्रमोशनल अपॉर्चुनिटीज. एम्प्लॉयज़ को और अच्छे काम करना और ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देना जिससे उनका प्रमोशन हो सके. ऑर्गेनाइजिंग ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स फॉर द ग्रोथ ऑफ द एम्प्लॉयज. जैसे जो ट्रेन एम्प्लॉयज़ जो आते हैं हमारे बिजनेस में, वैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे और टेक्नोलॉजी में अपग्रेडेशन आता है, अपडेशन आता है, उसको सीखने के लिए उनको ट्रेनिंग देना, उनका डेवलपमेंट करना, एम्प्लॉयज़ का ग्रोथ करना. प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट टू द बैकवर्ड क्लासेस ऑफ द सोसाइटी. जो बैकवर्ड क्लासेस है, जो जनरल क्लासेस नहीं है, उन वो लोगों को जो वहाँ पे जो स्किल्ड वर्कर्स होते हैं, स्किल्ड लोग होते हैं, वेल एजुकेटेड लोग होते हैं, उनको जॉब प्रोवाइड करना. एंड पीपल हु आर फिजिकली एंड मेंटली चैलेंज. जो लोग फिजिकली एंड मेंटली चैलेंज होते हैं, जैसे कि कोई हैंडीकैप्ड है लेकिन उनके पास जो स्किल्स है जो हमारे बिजनेस को चाहिए होती है, जो हमारे बिजनेस को काम में आएंगी, उन लोगों को एम्प्लॉयमेंट देना. नेक्स्ट है नेशनल ऑब्जेक्टिव्स. नेशनल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फुलफिलिंग नेशनल गोल्स एंड एस्पिरेशंस. नेशनल ऑब्जेक्टिव्स वो होते हैं कि हम वैसे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जिसको हम अचीव करते हैं, जिसको हम फुलफिल करते हैं, उससे बेनिफिट हमारे नेशन को होता है, हमारी सोसाइटी को होता है. क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. हम अपना बिजनेस जब शुरू करते हैं तब हमारे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मतलब जैसे नया बिजनेस है तो अंदर काम करने के लिए हमें एम्प्लॉयज, हमको लोन की जरूरत पड़ेगी, उससे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, उससे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा. प्रमोशन ऑफ सोशल जस्टिस का प्रमोशन करना. प्रोड्यूस एंड सप्लाई गुड्स इन अकॉर्डिंग टू द नेशनल इंटरेस्ट एंड प्रायोरिटीज. हमें ऐसे गुड्स और ऐसे सर्विसेज प्रोवाइड करना जिससे नेशन को बेनिफिट हो, जिसको अभी नेशन की जो प्रायोरिटी हो, जिसको नेशन को जरूरत हो, वैसे गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस करना और प्रोवाइड करना. पेमेंट ऑफ टैक्सेस एंड अदर ड्यूज ऑनेस्टली एंड रेगुलरली. जो टैक्स पे करना होता है, जो ड्यूज पे करने होते हैं, जो टैक्सेस हमें जो पे करनी होती है उसको हमें रेगुलरली और ऑनेस्टली पे करना चाहिए. हेल्पिंग द स्टेट इन मेंटेनिंग लॉ एंड ऑर्डर बाय प्रमोटिंग गुड इंडस्ट्रियल रिलेशंस. स्टेट को लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में हेल्प करना चाहिए. इम्प्लीमेंटिंग गवर्नमेंट्स इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल पॉलिसीज फ्रेम फ्रॉम टाइम टू टाइम. जब गवर्नमेंट पॉलिसीज चेंज होती है टाइम टू टाइम, उस हिसाब से हमें अपना काम करना चाहिए, वो न्यू पॉलिसी को हमें हमारे बिजनेस में इम्प्लीमेंट करना चाहिए टाइम टू टाइम. नेक्स्ट है ग्लोबल ऑब्जेक्टिव्स. ग्लोबल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फेसिंग द चैलेंजेस ऑफ ग्लोबल मार्केट. ग्लोबल ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फेसिंग द चैलेंजेस ऑफ. ग्लोबल ऑब्जेक्टिव्स वो होते हैं जो ग्लोबली चैलेंजेस होते हैं, जो इंटरनेशनली चैलेंजेस होते हैं, उसको फेस करना, उसको फुलफिल करना. ग्लोबल ऑब्जेक्टिव्स आर मेकिंग अवेलेबल ग्लोबली कम्पिटिटिव गुड्स एंड सर्विसेज. जो ग्लोबली अवेलेबल गुड्स है, जिसका जो मतलब इंटरनेशनली फॉरेन में वो अवेलेबल है गुड्स और सर्विसेज, लेकिन हमारे नेशन में, हमारी कंट्री में नहीं है, उसको प्रोवाइड करना, वो गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करना. रिड्यूसिंग डिस्पेरिटीज अमंग रिच एंड पुअर नेशंस बाय एक्सपेंडिंग इट्स ऑपरेशंस. जो रिच एंड पुअर की डिस्पेरिटीज है, जो पार्शियलिटी, जो भेदभाव है, उसको नहीं करना और इक्वली सबको गुड्स और सर्विसेज प्रोवाइड करना. नेक्स्ट है 1.4.1 रोल ऑफ प्रॉफिट इन बिजनेस. प्रॉफिट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन बिजनेस. जो प्रॉफिट अर्निंग होता है, जो हम प्रॉफिट अर्न करते हैं बिजनेस में, वो बहुत
बहुत मेजर रोल प्ले करता है बिजनेस में, वो प्रॉफिट अर्न करने से और भी बहुत सारे काम होते हैं उस प्रॉफिट जो हमने अर्न कर होता है उससे। फॉलोइंग पॉइंट्स इंडिकेट द रोल ऑफ प्रॉफिट इन बिजनेस। सर्वाइवल। प्रॉफिट हेल्प्स एन ऑर्गेनाइजेशन टू रिप्लेस ओल्ड एसेट्स एंड इंक्रीजेस द कैपेसिटी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन टू सर्वाइव। जो हमने ओल्ड असेट्स पहले जो इन्वेस्ट करे होते हैं, जो ओल्ड असेट्स हमने जो रखे होते हैं, जब हमारा प्रॉफिट होता है तब हम ओल्ड असेट्स को न्यू असेट्स अपडेटेड असेट्स को रिप्लेस करते हैं, वो प्रॉफिट हमें काम लगता है। मतलब जो न्यू जो ओल्ड टेक्नोलॉजी को न्यू टेक्नोलॉजी के साथ रिप्लेस करने में हमें प्रॉफिट हेल्प करता है। फ्यूचर ग्रोथ एंड एक्सपेंशन। एक्स्ट्रा प्रॉफिट अर्न कैन यूटिलाइज्ड फॉर एक्सपेंशन पर्पस। जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट अर्न कर रहा होता है वो हमें बिजनेस को एक्सपांड करने में काम लगता है। अर्ली इन न्यू एरियाज हेल्प एन एंटरप्राइज टू ग्रो। जिस एरिया में हमारा बिजनेस ग्रो नहीं किया होता, जिस एरिया में हमारा बिजनेस फ्लरिश नहीं हुआ होता, उस एरिया में भी वो फ्लरिश करने में हमारी हेल्प करता है। इंसेंटिव। प्रॉफिट इज एन इंसेंटिव फॉर बिजनेसमैन हु पुट हार्ड वर्क। प्रॉफिट इंसेंटिव है। प्रॉफिट एक ऐसी चीज़ है जब वो बढ़ता है, जब वो अर्न होता है बिजनेस में, तब वो बिजनेसमैन और उस बिजनेस में काम करने वाले एम्प्लॉयज को और मोटिवेशन देता है और मोटिवेट करता है और मोटिवेट करता है और हार्डवर्क करने के लिए और ज़्यादा काम करने के लिए और प्रॉफिट कमाने के लिए। प्रॉफिट मोटिवेट्स द बिजनेसमैन टू पुट मैक्सिमम एफर्ट्स। प्रेस्टीज। प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन कैन अफोर्ड टू गिव हायर वेजेस सैलरीज एंड अदर फैसिलिटीज टू देयर एम्प्लॉयज। जो ऑर्गेनाइजेशन ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करता है वो एम्प्लॉयज को ज़्यादा अच्छी सैलरीज और ज़्यादा अच्छी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर सकता है। दिस कैन रिटेन एम्प्लॉयज एंड अट्रैक्ट हायर कॉम्पिटेंट पर्सन टू जॉइन द एंटरप्राइज। जो ऑर्गेनाइजेशन ज़्यादा अच्छी सैलरीज पे करता है एम्प्लॉयज को, वो ऑर्गेनाइजेशन की तरफ जो बाहर के स्किल्ड वेल एजुकेटेड लोग होते हैं, जो जॉब ढूंढ रहे होते हैं, वो हमारे बिजनेस की तरफ अट्रैक्ट होंगे ये सोच के कि यहाँ अच्छी सैलरी मिलती है, अच्छा वेज मिलता है, यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट अर्न होता है। सो प्रॉफिट मेकिंग कंसर्न एंजॉयज गुडविल इन द सोसाइटी। इसलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन जो बिजनेस ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करता है उसका गुडविल सोसाइटी में बना रहता है। अचीवमेंट ऑफ गोल्स। ओनली अ प्रॉफिट मेकिंग कंसर्न कैन अचीव द गोल्स ऑफ एन एंटरप्राइज बिकॉज अचीवमेंट ऑफ इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स रिक्वायर एक्सपेंडिचर। जब प्रॉफिट अर्न होता है तभी बिजनेस के सारे ऑब्जेक्टिव्स हम अर्न कर सकते हैं। सबसे बेसिक ऑब्जेक्टिव जो है इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, वो हम उसको फुलफिल कर सकते हैं। मेजर ऑफ एफिशिएंसी। द सक्सेस ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन कैन बी इवैल्यूएटेड बाय लुकिंग एट इट्स प्रॉफिट। सो प्रॉफिट इज एन इंडेक्स ऑफ सक्सेस इन बिजनेस। इट मेजर्स द एफिशिएंसी ऑफ बिजनेस। प्रॉफिट की वजह से ही हम ये पता लगा सकते हैं कि ये बिजनेस कितना सक्सेसफुल है, कितना फ्लरिश्ड है, कितना अच्छा है। जितना ज़्यादा प्रॉफिट उतना सक्सेसफुल हमारा बिजनेस। मीन्स ऑफ लाइवलीहुड टू बिजनेस। प्रॉफिट इज अ रेगुलर इनकम टू द फैमिली ऑफ बिजनेस पर्सन। जो बिजनेस मैन होता है, जो उस बिजनेस में काम करने वाले एम्प्लॉयज होते हैं, उनके लिए प्रॉफिट वो एक रेगुलर इनकम होता है अपना लाइवलीहुड चलाने के लिए। 1.4.2 बिजनेस रिस्क। बिजनेस इज फुल ऑफ अनसर्टेनिटीज। अनसर्टेनिटीज कैन बी ऑफ डिफरेंट फॉर्म्स लाइक लॉस ड्यू टू चेंजिंग फैशन, फॉलिंग मार्केट प्राइस, गुड्स प्रोड्यूस कुड बी डिस्ट्रॉयड बाय फायर, स्टॉर्म, साइक्लोन एक्सेट्रा। बिजनेस इज फुल ऑफ अनसर्टेनिटीज। मतलब बिजनेस का फ्यूचर में जाके क्या होगा, क्या इवेंट्स टेक्स प्लेस करेगी, क्या घटनाएँ घटेगी, वो सारी अनसर्टेन होती है। वो पहले से प्री डिटरमाइंड नहीं होती, उसके बारे में हमें पता नहीं होता कि फ्यूचर में क्या होगा। अनसर्टेनिटीज हो सकती है जैसे कि लॉस ड्यू टू चेंजिंग फैशन। जो प्रोडक्ट्स जो सर्विसेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसका फैशन बदल, वो ट्रेंड चला जाना और अलग कोई ट्रेंड आ जाना, कोई अलग फैशन आ जानी, उससे हमारा जो लॉस होगा उसको अनसर्टेनिटी बोलेंगे। फॉलिंग मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस का फॉल हो जाना, मार्केट प्राइस कम हो जानी। गुड्स प्रोड्यूस में भी डिस्ट्रॉयड बाय फायर, जो गुड्स हमने प्रोड्यूस करे, जो मैन्युफैक्चर करे, उसके अंदर आग लग जानी और लॉस होना, स्टॉर्म आना, साइक्लोन आना, चोरी हो जाना। Thus, while running a business enterprise, there is an element of risk. जब हम business चलाते हैं तब एक element होता है जो होता है risk. Business risk means chance of loss due to uncertainties, uncertain events in future. Business risk का मतलब वो होता है कि business risk means chance of loss. बिजनेस रिस्क का मतलब वो होता है कि future events जो प्री डिटरमाइंड नहीं होती, जो अनसर्टेन होती है, उसकी वजह से लॉस होना। नेचर ऑफ बिजनेस रिस्क। अनसर्टेनिटी। बिजनेस रिस्क इज ड्यू टू अनसर्टेनिटी ऑफ द फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन। नेचुरल कैलामिटीज।
बिजनेस रिस्क इज ड्यू टू अनसर्टेनिटी ऑफ द फ्यूचर. बिजनेस रिस्क तब होता है जब हमारे ये जो प्री डिटरमाइन हम जो फ्यूचर में जो इवेंट्स होने वाली होती है उसका हम प्री डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं, जो वो सर्टेन नहीं होती, अनसर्टेन होती. वैसी इवेंट्स होती है जैसे नेचुरल कैलामिटीज, फ्लड, अर्थक्वेक एक्सेट्रा. उसकी वजह से फ्लड जब आता है, अर्थक्वेक जब आता है, जब तब हमने जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करे होते हैं, प्रोड्यूस करे होते हैं, वो सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, उसकी वजह से हमारा लॉस होता है. लॉस में ऑल्सो अराइज ड्यू टू ह्यूमन कॉजेस लाइक स्ट्राइक, लॉकआउट्स, एक्सीडेंट्स, थेफ्ट, बैड डेट्स. ह्यूमन कॉज की वजह से भी लॉस हो सकता है, जैसे कि जो एम्प्लॉयज हमारे बिजनेस में काम कर रहे हैं वो स्ट्राइक पे चले गए, या फिर अभी जैसे कैसे लॉकडाउन हुआ तो उसकी वजह से भी कई सारे बिजनेस को लॉस हुआ है, वो हो जाए. अब हमें लॉकडाउन होने वाला था वो पहले से पता नहीं था, वो प्री डिटरमाइंड नहीं थी, वो अनसर्टेन इवेंट थी. लेकिन उसकी वो अनसर्टेन इवेंट थी, उसने टेक्स प्लेस अनसर्टेन इवेंट थी जो हुई और उसकी वजह से हमारे बिजनेस को लॉस हुआ. देर आर अदर अनसर्टेनिटीज सच एज कॉम्पिटिशन, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस, प्राइस फॉल एक्सेट्रा. और भी अनसर्टेन इवेंट्स हैं जैसे कि कॉम्पिटिशन बढ़ जाना. हमारे जैसे गुड्स, हमारे जैसे प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करने वाले और भी बिजनेस और भी कई लोग आ जाते हैं और कॉम्पिटिशन बढ़ जाता है, उसकी वजह से जो हमारा लॉस होता है वो भी एक अनसर्टेन इवेंट होती है. टेक्नोलॉजिकल चेंजेस, प्राइस फॉल. जो टेक्नोलॉजी हम यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा डेवलप, उससे ज़्यादा अपडेटेड टेक्नोलॉजी मार्केट में आना, उसकी वजह से अच्छे और क्वालिटी गुड्स प्रोड्यूस होते हैं और उसकी वजह से हमारे जो गुड्स हैं वो बिकते नहीं हैं, उससे वो कोई खरीदता नहीं, उससे जो लॉस होता है उसको भी अनसर्टेन इवेंट बोलते हैं. प्रॉफिट इज द रिवॉर्ड फॉर रिस्क. प्रॉफिट इज द रिवॉर्ड वो होता है जिस जो हमें तब मिलता है जब हम कोई अच्छा काम करते हैं, तब जब हम कोई काम करते हैं उसके रिटर्न में, उसके जब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैंने चॉकलेट बेची, उसके रिटर्न मेरे को पैसे मिले, जो वो पैसे मिले उसको वो रिवॉर्ड कहेंगे. मतलब रिस्क के रिवॉर्ड में हमें प्रॉफिट मिलता है. अ बिजनेस कंसर्न विच इज विलिंग टू टेक रिस्क ऑन सेंसिबल प्रॉफिट्स. जो बिजनेसमैन रिस्क लेने को तैयार होते हैं उसको बहुत अच्छे अमाउंट में प्रॉफिट अर्न होता है. हैवी रिस्क रिजल्ट्स इन हायर प्रॉफिट्स. जितना ज़्यादा रिस्क, जितना हैवी रिस्क, उससे जितना हैवी रिस्क उतना ज़्यादा प्रॉफिट, उतना हायर प्रॉफिट. डिफिकल्ट टू मेजर. बिजनेसमैन में एंटिसिपेट सम रिस्क. जो बिजनेसमैन होता है वो जब बिजनेस शुरू करता है तब वो कुछ रिस्क डिटरमाइन कर सकता है, जैसे कि आगे जाके प्राइस फॉल होगा या ये होगा, वो कुछ इवेंट्स वो डिटरमाइन कर सकते हैं, लेकिन सारी नहीं. ही कैन नॉट प्रिडिक्ट ऑल द रिस्क विच विल अकर इन फ्यूचर. देयरफॉर रिस्क कैन नॉट बी मेजर्ड एक्यूरेटली. इसलिए जो रिस्क होने वाले होते हैं फ्यूचर में, अनसर्टेन इवेंट्स होने वाले थे फ्यूचर में, उसको हम एक्यूरेटली मेजर नहीं कर सकते. एसेंशियल एलिमेंट ऑफ बिजनेस. बिजनेस एक्टिविटीज कैन नॉट बी कंडक्टेड विदाउट सम एलिमेंट ऑफ रिस्क. जो बिजनेस एक्टिविटीज होती है वो रिस्क लिए बिना कंडक्ट हम नहीं कर सकते. कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले, कोई भी बिजनेस शुरू करते वक्त हमें रिस्क लेना जरूरी होता है. रिस्क बेयरिंग इज एन एसेंशियल एलिमेंट ऑफ बिजनेस. वेरिएबिलिटी. अकॉर्डिंग टू द नेचर एंड साइज ऑफ बिजनेस द डिग्री ऑफ रिस्क वेरीज. साइज और नेचर पर डिपेंड करता है बिजनेस के कि कितना ज़्यादा रिस्क होगा, कितना कम रिस्क होगा. जैसे कि इफ द अमाउंट इन्वेस्टेड इज हाई, देयर विल बी हाई डिग्री ऑफ रिस्क. जितना अमाउंट बिजनेस में इन्वेस्ट हुआ होगा उतना ज़्यादा रिस्क होगा. द डिग्री ऑफ रिस्क वेरीज विद टाइम एंड कॉम्पिटिशन. रिस्क तब भी वेरीज, तब भी बदलता है जब टाइम एंड कॉम्पिटिशन बदलता है. जितना ज़्यादा कॉम्पिटिशन होगा मार्केट में उतना ज़्यादा रिस्क, जितना कम कॉम्पिटिशन उतना कम रिस्क. कॉजेज ऑफ बिजनेस रिस्क. नेचुरल क्लॉजेस. कॉजेज ऑफ बिजनेस रिस्क. रीजन्स ऑफ बिजनेस रिस्क. बिजनेस रिस्क क्यों होते हैं उसके रीजन्स. नेचुरल कॉजेज. फायर, फ्लड, स्टॉर्म, साइक्लोन, अर्थक्वेक, फेरमाइन, लाइटनिंग, स्नोफॉल, टाइड एक्सेट्रा रिजल्ट इन लॉस ऑफ लाइफ, प्रॉपर्टी एंड इनकम. नेचुरल कॉजेज. नेचुरल कॉजेज, नेचुरल रीजन्स. जैसे कि आग लगना, साइक्लोन आना, अर्थक्वेक होना, स्नोफॉल होना, वो हमारी जो लाइफ होती है, प्रॉपर्टी होती है और इनकम होते हैं उसके ऊपर इम्पैक्ट करता है, उसको डिस्ट्रॉय करता है, उसकी वजह से हमारे बिजनेस को लॉस होता है. Therefore, natural causes are beyond the control of business. इसलिए natural causes, natural reasons होता है, उसको business control नहीं कर सकता. Economic causes. It refers to change in market conditions. Economic causes can be in the form of fluctuation in demand, fluctuation in price, availability of cheap substitutes, competing business firms. It refers to changing market conditions. जो market conditions होती है वो उस पर depend करता है, जैसे कि डिमांड बढ़ना, डिमांड कम होना, सप्लाई बढ़ना, सप्लाई कम होना, प्राइस राइज होना, प्राइस फॉल होना, वो सारी मार्केट कंडीशंस है. फ्लक्चुएशन इन डिमांड. फ्लक्चुएशन इन डिमांड मतलब डिमांड बढ़ना, डिमांड कम होना. फ्लक्चुएशन इन प्राइस. प्राइस बढ़नी, प्राइस कम होनी.
अवेलेबिलिटी ऑफ चीप सब्सटीट्यूट्स. अवेलेबिलिटी ऑफ चीप सब्सटीट्यूट मतलब हम जो प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं, जो प्रोडक्ट्स हम प्रोड्यूस करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, वैसे ही सेम प्रोडक्ट्स कोई और बिजनेसमैन, कोई और बिजनेसमैन या और कोई बिजनेस उसको प्रोड्यूस करता है, उसको बेचता है हमसे कम रेट में, हमसे कम प्राइस में, चीप प्राइस में बेचता है, तो उनको प्रॉफिट होगा, हमारा लॉस होगा. उनका डिमांड ज़्यादा होगी, उनके प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा होगी तो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड कम होगी. कॉम्पिटिंग बिजनेस फॉर्म्स एक्सेट्रा. हमारे जैसे क्वालिटी का, हमारे जैसे क्वांटिटी का कोई और फर्म आ जाए, कोई और बिजनेसमैन आ जाए जो हमारी सेम क्वांटिटी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करे, प्रोड्यूस करे, तो हम दोनों का बिजनेस कॉम्पिटिशन में आ जाएगा और उसकी वजह से लॉस और प्रॉफिट होता है. पॉलिटिकल कॉजेस, पॉलिटिकल रीजंस. फॉलो गवर्नमेंट में चेंज इन लाइसेंस पॉलिसी एंड टैक्स पॉलिसी. जब गवर्नमेंट गिरती है, जब कोई दूसरी नई गवर्नमेंट आती है, तब वो अपने हिसाब से लाइसेंस पॉलिसी और टैक्स पॉलिसी बिजनेस रिलेटेड की चेंज होती है. ये जब पॉलिसीज चेंज होती है तब वो बहुत हमारे बिजनेस को इम्पैक्ट करती है. दिस मे बी रिजल्टिंग लॉस टू द बिजनेस. जो वो इम्पैक्ट हमारे लॉस, जो वो इम्पैक्ट वो प्रॉफिट को इम्पैक्ट करता है, उसकी वजह से हमारे बिजनेस को लॉस होता है. इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस, हाई टैक्सेस, राइजिंग इंटरेस्ट रेट ऑन बोरिंग्स. इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट्स रिस्ट्रिक्शन होते हैं, इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट की पॉलिसीज चेंज होती है, वो हमारे बिजनेस को इम्पैक्ट करेगा. हाई टैक्सेस, राइजिंग इंटरेस्ट, जो जहाँ से हम पैसे बोरो करते हैं, जहाँ से हम लोन लेते हैं, उसका रेट बढ़ जाना, उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ जाना, वो भी हमारे बिजनेस को बहुत अफेक्ट करेगा और उसकी वजह से हमारे बिजनेस को लॉस होगा. पॉलिटिकल कॉज इज रिफर टू चेंज इन गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड लॉस. पॉलिटिकल कॉज का मतलब होता है गवर्नमेंट बदलना, गवर्नमेंट लॉ बदलना, गवर्नमेंट पॉलिसीज बदलना बिजनेस रिलेटेड. ह्यूमन कॉजेज, इनएफिशिएंट मैनेजमेंट, केयरलेसनेस ऑफ एम्प्लॉइज में रिजल्ट इन लॉस. ह्यूमन कॉजेज, इंसानी रीजंस, ह्यूमन रीजंस, जैसे कि इनएफिशिएंट मैनेजमेंट ऑफ एम्प्लॉइज और केयरलेसनेस ऑफ एम्प्लॉइज. एम्प्लॉइज बेदरकारी से, केयरलेसनेस के साथ काम करते हैं, उसकी वजह से हमारा टाइम बिगड़ता है, हमारे पैसे बिगड़ते हैं, ऑर्गेनाइजेशन को, बिजनेस को लॉस होता है. वर्कर्स में डैमेज मशीन्स, जिन जिन एम्प्लॉयज़ को, जिन वर्कर्स को अच्छे से मशीन चलाना है, मशीन का ट्रेनिंग नहीं होता है, नॉलेज नहीं होता है, वो गलत तरीके से चलाते हैं, उसकी वजह से मशीन को अफेक्ट होता है, वो डिस्ट्रॉय हो जाता है. दे मे इन्वॉल्व इन स्ट्राइक, लॉकआउट एक्सेट्रा, विच मे ऑल्सो रिजल्ट इन लॉस. एम्प्लॉयज वर्कर्स अपने खुद के रीजन के लिए स्ट्राइक पे चले जाते हैं और कई दिनों के लिए काम बंद रहता है, उसकी वजह से भी बिजनेस को लॉस होता है. इफ द मैनेजमेंट फील्स इन एस्टिमेटिंग डिमांड फॉर प्रोडक्ट्स लॉस मे राइट्स. जैसे कि हमने फ्यूचर में कुछ रेट तक, कुछ लेवल तक हमने डिमांड एस्टिमेट करी हो कि इतनी डिमांड तो फ्यूचर में होगी ही, लेकिन उससे कम हुई तो उसका हमें लॉस बेयर करना पड़ेगा, हमें लॉस उसका भुगतना पड़ेगा. अनसर्टेनिटी इज कॉज्ड बाय ह्यूमन एक्शंस लाइक फ्रॉडरी, मिसअप्रोप्रिएट ऑफ कैश, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ कैश, थेफ्ट ऑफ गुड्स, राइट्स, वॉर्स एक्सेट्रा कैन ऑल्सो रिजल्ट इन लॉस. और भी ह्यूमन कॉजेज है, जैसे कि चोरी हो जाना, वॉर्स हो जाना, झगड़े हो जाने, जिसकी वजह से हमारा काम रुक सकता है या हमें लॉस हो सकता है. फिजिकल एंड टेक्निकल कॉजेज, चेंज इन टेक्नोलॉजी में मेक द मशीन्स ऑब्सोलेट बिफोर देयर एक्सपेक्टेड लाइफ. टेक्नोलॉजी की कोई वैलिडिटी होती है कि इतने टाइम तक तो ये टेक्नोलॉजी टिकेगी ही, इतने टाइम तक तो ये टेक्नोलॉजी रहेगी, लेकिन इन बिटवीन कोई न्यू टेक्नोलॉजी आ जाती है तो उसकी वजह से ये टेक्नोलॉजी का ऑब्सोलेट बिफोर देयर एक्सपेक्टेड, जितनी लाइफ हमने एक्सपेक्ट करी होती है उससे पहले वो खत्म हो जाता है. मैकेनिकल फेलियर अराइज ड्यू टू लीकेज ऑफ गैस बर्स्टिंग ऑफ ऑफ पॉवर. जो मैकेनिकल फेलियर होते हैं, मशीन या जो हम जिस पे काम कर रहे होते हैं मशीन, वो अच्छे से बनाया नहीं गया होता, जिसकी वजह से गैस लीक होता है या फ्यूल लीक होता है, वो भी हमारा लॉस होता है, उसकी वजह से भी बिजनेस को लॉस भुगतना पड़ता है. वैल्यू ऑफ असेट्स में भी रिड्यूस ड्यू टू लॉस इन वेट एंड वेपोराइजेशन. अनदर काइंड ऑफ फिजिकल कॉज इज द लॉस ऑफ गुड्स इन ट्रांजिट. जब हम गुड्स मैन्युफैक्चर करते थे, प्रोड्यूस करते थे, तब हमें अलग अलग जगह पर उसको ट्रांजिट करना पड़ता है, उसको ट्रांसपोर्ट करना पड़ता है, तब वो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान कुछ हो जाए या एक्सीडेंट हो जाए या चोरी हो जाए, तो उसका लॉस भी बिजनेस को भुगतना पड़ता है. वो भी एक फिजिकल टेक्निकल कॉज है, वो भी एक रीज़न है बिजनेस लॉस का, बिजनेस रिस्क. 1.1 क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज. लेट्स लुक अराउंड एंड फाइंड आउट द वेरियस टाइप्स ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज दैट यूजुअली टेक्स प्लेस इन एन इकोनॉमी. सम ऑफ दीज आर, बिजनेस एक्टिविटीज कई तरह की होती है, उसके भी कई तरह के टाइप्स होते हैं, जैसे कि एक्सट्रैक्शन ऑफ ऑयल, नेचुरल गैस और मिनरल्स. ऑयल, मिनरल्स, गैस, मतलब ग्राउंड में से एक्सट्रैक्ट करना, उसको निकालना, उसको ढूंढना.
मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कमोडिटीज, गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करना, प्रोड्यूस करना, मैन्युफैक्चर करना, बाइंग ऑफ गुड्स फ्रॉम वन प्लेस कंट्री एंड सेलिंग इन अ डिफरेंट प्लेस कंट्री. एक कंट्री में से जो गुड्स हमारे कंट्री में अवेलेबल नहीं है उसको कोई दूसरी कंट्री में से खरीदना और हमारी कंट्री में बेचना, हमारी कंट्री के गुड्स कोई दूसरी कंट्री में अवेलेबल नहीं है उनको बेचना, इन शॉर्ट इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस. कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग, रोड्स एंड ब्रिजेस एक्सेट्रा, बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्शन करना, बिल्डिंग्स रोड्स ब्रिजेस एक्सेट्रा का कंस्ट्रक्शन करना. प्रोवाइडिंग सर्विसेज लाइक टिकटिंग, वेयर हाउसेज, ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस एक्सेट्रा. सर्विसेज प्रोवाइड करने से कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, एंटरटेनमेंट, वेयर हाउसिंग, बैंकिंग, इंश्योरेंस एक्सेट्रा. When we analyze the above business activities, we find that most business activities are concerned with production and or processing of goods and services or distribution of goods and services. जब हम जो ऊपर के दिए activities हैं, जो business activities हैं, उसको जब हम अच्छे से analyze करेंगे तब हमें पता चलेगा कि कुछ activities में manufacture करते हैं और produce करते हैं goods और services, और कुछ activities और कुछ business activities में वो distribute करते हैं goods और services. The former is known as industry and the latter is known as commerce. So we can classify business as industry and commerce. The former is known as industry, मतलब कि ये जो पहले तीन पॉइंट हैं, extraction of oil, natural gas and minerals, manufacturing of commodities, buying of goods from one place to extraction of oil, natural gas or minerals, manufacturing of commodities, buying of goods from one place country and selling it at different place and country, ये जो है वो इंडस्ट्री है. और कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स, रोड्स एंड ब्रिजेस, प्रोवाइडिंग सर्विसेज लाइक टिकटिंग, वेयर हाउसेज, ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस, वो है कॉमर्स. कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग एंड रोड्स ब्रिजेस बैंकिंग इंश्योरेंस एक्सेट्रा वो है कॉमर्स. जो येलो मार्क करा है वो है इंडस्ट्री और जो पिंक मार्क करा है वो है कॉमर्स.